आज राधा खुश थी क्योंकि मां दुर्गा उसके घर आ रही थी। वो जल्दी जल्दी माता रानी के लिए खीर बनाने लगी, लेकिन पास ही एक राक्षस छुपकर यह सब देख रहा था। जैसे ही राधा आंगन को फूलों से सजाने लगी, राक्षस चुपके से खीर उठाकर भाग गया। एक पेड़ के नीचे बैठकर वो खीर खाने लगा। उधर माता रानी आ गई। राधा ने फूलों से उनका स्वागत किया, लेकिन जब खीर लाने गई तो बर्तन खाली था। राधा जोर जोर से रोने लगी। माता दुर्गा ने सब समझ लिया। वो तुरंत राक्षस को ढूंढकर उसका वहीं वध कर देती है। लेकिन माता दुर्गा के लिए किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।